إن الحمد لله الحمد لله وحده اللهم صل وسلم على سيد الرسل وخاتم الأنبياء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما رب زدني فهما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقال تعالى في موضع آخر فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم قال النبي صلى الله عليه وسلم أعجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سرا شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضرا صبر فكان خيرا له در کھول دے مولا رحمت دے در کھول دے مولا رحمت دے ساڈے عیب گناہ سب معاف کر آخو آمین دم کروان تا نہیں ہے بولو نا سمجھو میں کی کہہ رہا تھوڑے تھوڑے اگے آ جاؤ تھوڑے تھوڑے اگے آ جاؤ تو کچھ نہیں آتا थोड़े थोड़े अगे आ जाओ अल्लाह तुम सलामत रखे काफी जगह मौजूद है आ जाओ आ जाओ मशा तेरे बुजुर्ग ने उन्होंने टेक लाने की इजाजत है बाकी अगे आ जाओ दर खोल दे मौला रहमत दे ساڈے عیب گناہ سب معاف کر کر کرم دی بارش ہر ایک دے ساڈے سینے بغض تو صاف کر
محروم نہ کر سانو رحمت تو اج اپنی رحمت خاص چکر یہ سچ ہے اتی مجرم پر تیرے بندے ہاں سانو معاف چکر دل صاف سینے وچ چاہیدا ہے सारे रंग ते रब बनाए हुए ने कोई गोरा ते कोई है लाल काला और गोरे रंग जे रब पसंद करदा पैदा करदा न कदी बिलाल काला काले रंग दा होना नी ऐब ताहिर जेकर होवे ना नामा अमाल काला हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह जल्ला शानुहु दी जात वास्ते खास है बेशुमार ला तादाद अनगिनत दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया सैयदुल अवलीन वल आखिरीन इमामुल मुत्तकीन इमामुल मुजाहिदीन शफीउल लिल मुज़निबीन सिराजुस सालिकीन رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذات تجبہ مقدسہ مطہرہ معظمہ بات خاصے پوترم سمعین و سمعات معزز حاضرین و حاضرہ اللہ جل شانہ دا جس قدر بھی شکر ادا کریے کم میں اس خالق و مالک نے مصروفیت دے باوجود اس پرفتن دور دے اندر اپنے گھر اندر جمع ہون دی بیٹھن دی سعادت نصیب فرمائیے اللہ سبحانہ و تعالی نے اے بیٹھن والا وقت سڑا قیمتی بنایا ہے میں دعا گو ہاں اللہ میری حاضری اسا تمام احباب دی تے شریف حاضری اپنی رحمت دے نال قبول فرمائے جنہاں ساتھیاں نے اج دے اس عظیم شان فقیہ دل مثال پروگرام دا انعقاد اہتمام انتظام فرمایا ہے محترم بھائی محمد حنیف صاحب اور اسی طرح ہی محترم بھائی محمد اسد صاحب جنہ دی شادی دے موقع تے اس پروگرام دا انعقاد کیتا گیا ہے میں انہاں ساتھیاں نوں مبارک باد پیش کرنا اور ساتھ ساتھ بھائی اسد صاحب دے چھوٹے بھائی محمد احمد صاحب ان واسطے میں دعا گو ہاں اللہ اس مرد کلندر دی قبر نو جنت دا باغ بنا دے میرے ساتھیاں نے یہ دسیا ہے کہ محترم محمد احمد صاحب نے خاص کیتی انہاں دا یہ نظریہ اور انہاں دی یہ سوچ سی کہ جس وقت میں اپنے بھائی دی شادی کروں گا بھائی اسد دی شادی دے موقع تے دینی پروگرام کروانا ہے اور نال نال یہ بھی انہیں اظہار کیتا کہ عبدالرزاق طاہر نو بھی ضرور بلانا ہے میں دعا کروں گا اللہ اس میرے بھائی دی قبر نو جنت باغ بنائے آکھو آمین حضرات محترم میرے تو قبل محترم جناب شیخ قاری طاہر صاحب خطیب و مدرس مرکزی مسجد 479 گاہ پہ ایک درد دل تو صحدرہ دے سامنے بیان فرما رہے سن میں دعا کرنا اللہ میرے شیخ دی عمر اندر علم اندر تقوی اندر جذبی اندر اللہ برکت فرمائے اور اسی طرح ہی حکیم طاہر الرحمان صاحب جنہ دی زیر نگرانی زیر سرپرستی اس پروگرام دے نکاد ہو رہی ہے
अल्लाह ताला उन्हां दी शफकत नूं प्यार नूं भी कबूल फरमाए, साडे सारे वास्ते अल्लाह नजात दा ज़रिया और सबब बना दे। आखो आमीन। हजरात, मैं इंशाअल्लाह रहमान वबिल्लाही तौफीक ये कोशिश करांगा, तुसी भी दुआ करो कि तुहाडा कीमती टाइम ओए नो चुप करा की कट्टा खोल दिता है अकील पहला तू मतलब मस्जिद का ख्याल करया करो यार। मैं इंशाल्लाह ये कोशिश करांगा तुहाडा कीमती टाइम जाया ना हो जाए, हो सकता है मेरी तुहाड़ी दोबारा मुलाकात ना हो पाए। मैं लम्हात नूं गनीमत समझांगा, कोशिश ये करांगा कि अल्लाह की तफीक, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मदद के नाल तुहाड़ी खिदमत के अंदर अल्लाह का कुरान नबी पाक का सच्चा फरमान रखा। दुआ करना अल्लाह शरा सदर फरमाए, नेकी और इबादत समझ के कुछ बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। जो मैं बयान करा तुसी समात फरमाओ। अल्लाह सुबहानहु व तआला मेरे समेत तमाम अहबाब नु पूरी जिंदगी अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। अर्ज़ ये करना चाहना, खुशी और गमी दे मौके ते एक मोमिन आदमी का किरदार की होना चाहिए, एक मोमिन आदमी की सीरत कैसी होनी चाहिए, एक मोमिन आदमी का हजरात रवैया कैसा होना चाहिए, हजरात का मोहब्बत और प्यार ना सुनना। सियाने कहते ने बंदे दे ईमान दा, बंदे दे दीन दा, बंदे दी असलियत दा, बंदे दे तकवे दा और उसकी सोच दा हजरात दो मौकियां ते पता चल जाता है। बंदा किन्ने को पानी दे अंदर है, बंदा किन्ने को दीन वाला है, बंदा किन्ने को ईमान वाला है, किन्ना को अल्लाह को डरन वाला है, इंसान किन्नी को गैरत वाला है, किन्नी हया वाला है। हजरात रा ध्यान न सुनना, खुशी का मौका इंसान की असलियत, दीन, ईमान, गैरत, हया सामने आ जाया करता है। इस तरह ही खुशगनी का मौका, दुख का मौका, तकलीफ का मौका इंसान का हजरात बातन सामने आ जाया करता है। बंदे अंदर किन्ना को ईमान है, किन्ना को सबर है, किन्ना को हौसला है, किन्ना को दीन है, किन्ना को रब को डरता है। आलोक जरा ध्यान ना सुनना, मेरे और तुसा दिहा दी रहनामा इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद, आका दी तशरीफ आवरी तो पहले ये दो ही ऐसे मौके संदे के लोग हद्दां क्रॉस कर जाया करते ने। अगर खुशी का मौका आया करता हजरात मक्के दे काफिर और मक्के दे बशिंदे हजाज दे रहने वाले हजरात इस जहलीके दी जिंदगी गुजारने वाले जनाब शराबो कबाब दी महफल सजाया कर दे, खुशी दे मौके दे आलात मौसीकी दा एहतमाम करया कर दे, खुशी दे मौके दे अलोग कंजरिया नचाया कर दे, हजरात खुशी दे मौके दे बैंड बाजे दे इस्तेमाल करया कर दे, खुशी दे मौके दे हजरात मोहतरम तवज्जो की दिए आके दे आन तो पहले लोग खुशी दे मौके दे माल के कहनात दी बढ़ चढ़ के ना फरमानी करया कर दे, और इसी तरह ही गमी दे मौके दे वावैला करने वाले, शोर शराबा करने वाले, आहोजारी करने वाले, सीना कोबी करने वाले, गिरेबान छात करने वाले, सारा अंदर कूड़ा किरकट पाने वाले औदरा तैयार ना सुनना। मेरे और तुसा दी हादी रहनमा इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम दी सीरत तजबा, मेरे तुहाडे वास्ते बेहतरीन आइडियल, बेहतरीन नमूना, उसवे हसना। हजरत मोहतरम मेरे आका ने खुशी गुजारन दा तरीका भी समझाया सिखाया और गमी गुजारन दा तरीका भी समझाया पढ़ाया सिखाया। औदरा ध्यान न सुनिए, मैं शुरू अंदर एक हदीस पढ़ के आया, सही मुस्लिम दी हदीस से पाके अबू यहिया सुहेब बिन सनान रज़ियल्लाहु तआला अनु व अर्ज़ा हदीस तैयबा बयान करते ने। औदरा मोहब्बत और प्यार समाज कीजिए। अल्लाहु अकबर कबीरा तवज्जो करना, इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह कह दीजिए। हौली बोलिया दे और हौली बोलो, बदी नु वैसे डर कोई नहीं ना, इन्नी ठंड नहीं जिन्नी तुहानू लगदी पई है, ते होशियार होके बैठो, बेदार होके बैठो।
ते मैं एक ही गुजारिश करांगा, मैं शोर शराबे का कायल नहीं, नाराबाजी बिल्कुल मैं नजायज समझना। एक ही मेरी डिमांड है, एक ही मेरा मुतालबा है, एक ही दरखास्त है कि मेरी जुबान से बार बार नबी पाक का नाम आएगा, तुसी मुहब्बत ना दुरूद पाक पढ़े आ जाए, मैं हौसला मिलेगा। इंशाल्लाह मैं नबी पाक की हदीस सुनावांगा और इंशाल्लाह मोहतरम मौलाना इनामुल्लाह उस्मानी साहब के आन तक मैं तुम आरे लाई रखना है, तो सीधा बदला इंशाल्लाह करांगा। जो ही कर साहब तशरीफ ले आएंगे मैं अपनी बात उन्हें क्लोज कर दियागा। तो वज्जो जरा मेरे पास करो बैजान किधर चले हजरात रात याद ना सुनिए। अर्ज करना चाहना इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह, फिर बोलो बड़ा बखील बंदा, बड़ा कंजूस बंदा जो आका का नाम सुने और जबान हरकत ना करे, मोहब्बत न पढ़िया कर, प्यार न पढ़िया कर, वफा नबी पाक न करिया कर। अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने तकल्लम फरमाया के लोगो अजब ले अमरिल मुमिन इन अमरहु कुल्लहु लहु खैर وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سرا شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضرا صبر فكان خيرا له। ترجمہ سنیے اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कायनात अंदर जिंदगी गुजारने वाले हो रब्बुल आलमीन ने मोमिन आदमी का मामला बड़ा अजीब ही बना दिता है। अल्लाह ने मोमिन बंदे के मुकद्दर बड़े लकी मुकद्दर बनाए ने, मोमिन की असमत बहुत ज्यादा है, मोमिन का शान बहुत ज्यादा है, मोमिन का मुकाम अल्लाह ने बड़ा उच्चा बना दिता है। हजरात रे प्यार न सुनना, मेरे पाक पैगंबर अली सलाम फरमांदे ने के लोगो अगर मोमन बंदे ने खुशी मिल जाए मोमन का फायदा ही फायदा है, अगर गमी आए दुख आए मोमन का फायदा फायदा है। आका जी किवें फायदा होएगा तवज्जो चाहवांगा, मेरे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया के लोगो अगर मोमन बंदे नु अल्लाह को दुख दे दे, अगर परेशानी आ जाए, तकलीफ आ जाए, मुसीबत आ जाए, मेरे पाक पैगंबर अली सलाम ने तकल्लम फरमाया के लोगो अगर गमी आए मोमन सबर करेगा, दुख आए मोमन सबर करेगा, तकलीफ आए मोमन सबर करेगा, को मुसीबत आ गई इम्तिहान आ गया मोमन सबर करेगा। मेरे पाक पैगंबर अली की सलातो व सलाम दा फरमान अदीम है के लोगो अगर मोमिन बंदा दुख ते सबर करेगा अल्लाह जिंदगी दे गुनाह मुआफ फरमाएगा। किन्ना फायदा है हदीस जामे तिर्मिजी के अंदर मा युसीबुल मुस्लिम मिन नसबिन वला वसबिन वला हम्मिन वला गम्मिन हत्ता शौकत युशाकुहा इल्ला कफ्फरल्लाहु बिहा मिन खताया। मेरे पाक पैगंबर इमामुल अंबिया अलैहि सलाम दा फरमाने के लोगो अगर मोमन को दुख है, तकलीफ है, मुसीबत है, परेशानी आए, हत्ता के मोमन दे पैर नो कंडा लगे, कंडा लग जा लोगो सुनो, ए मोमिन आदमी कांटे दी तकलीफ बर्दाश्त करेगा अल्लाह जिंदगी दे गुनाह मुआफ फरमाएगा। और हदीस मुस्लिम दे अंदर सुनिए इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो सबर सवाबुल जन्ना, जरा बंदा सबर कर जाएगा, दुख ते सबर करेगा, बीमारी ते सबर करेगा, हजरात रे ध्यान ना सुनने किसे इम्तिहान ते सबर करेगा, किसे मुसीबत ते सबर करेगा। मेरे आका अलैहि सलातो वसलाम दा फरमाने के लोगो अल्लाह सबर दा बदला जन्नत दा दाखला नसीब फरमाएगा, अल्लाह सानू भी सबर करने की तौफीक अता फरमाए। खुशी आ जाए शेख ता नहीं काबू आते, कई बंदे ना खुशी अन्ने हो जाते हैं, खुशी में ना जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह। थोड़ी जी बेस नहीं कटा दे, अल्लाह
حضرات آنا سننا میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرمانے حضرات ایک سیاہ رنگ دی بی بی کالے رنگ دی عورت میں رنگا دا تبصرہ قدین کریا کردہ ہے رنگ میرے اللہ نے بنائے نے اللہ سنو دل دا سونا بنا دے اکھو آمین توجہ کرنا میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی خدمت آلیہ دی اندر ایک عورت آئی کے دیا کر سونے آئے ادعو اللہ ایعافیانی آقا جی میرے واسطے دعا کر دیجئے اللہ میں صحت عطا کر دے آقا جی میں بیمار رہنی آئے آقا جی بڑی تکلیف ہے بڑا دکھ ہے میں دعا کروانا چاہنی آئے آقا جی میرے واسطے دعا کر دے اللہ میں صحت عطا کر دے حضرات رات یہاں نہ سنیے اگر میری ماں باپ نے بیٹھ کے سن کے وہ بھی رات یہاں نہ سنو میرے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بی بی ان شیتی دعوت اللہ ایو عافیہ کی و ان شیتی صبر دی والا گل جنہ بی بی اگر تو چاہنی ہے میں دعا کر دینا ہے میرا کام دعا کرنا اللہ تنہ صحت عطا کرے گا میرا کام دعا کرنا اللہ تنہ شفا عطا کرے گا لیکن میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں بی بی اگر بیماری دے صبر کر جائیں گے اللہ صبر دا بدلہ جنہ دا داخلہ نصیب فرمائے گا میں ویسے دعا کرنے اللہ جتنے میرے بھائی میری بہنہ یا میری ماما بزرگ بیمار نے اللہ تو صحت کاملہ عطا فرما دے اگر کوئی تکلیف ہے کہ بیماری ہے تو صبر کرو اے زندگی ہمیشہ نہیں رہنی اے سوکھی بھی گزر جائے گی اوکھی بھی گزر جائے گی صحت مندی بھی گزر جائے گی بیمار دی بھی گزر جائے گی لیکن سنیے جرا بندہ بیماری تے صبر کرے جڑی عورت بیماری تے صبر کرے تکلیف تے صبر کرے حضرات محترم توجہ کیجئے نبی علیہ السلام نے فرمایا بی بی اگر صبر کرے گی سن لے اللہ تیرا جنت دا مہمان بنائے گا کہندی آقا سونے آپ اگر بیماری تے تکلیف تے صبر کرا جنت لب جائے اور کی چاہیے ہے لیکن حضرات محترم سنیے عورت کی دی آقا دی ایک دعا میں ضرور کروانا چاہنی ہاں فرمایا بی بی کی دعا ہے عرض کی دی آقا سونے آ میں مرگی دا دورہ پیندا ہے پرے بازار اندر گر جایا کرنی ہاں چوک چرستے اندر گر جایا کرنی ہاں آقا سونے آ جدو مرگی دا دورہ پیندا ہے میں بازار اندر گرنی ہاں اور میرے چہرے دا پردہ ہٹ جایا کردا ہے چہرہ کھل جایا کردا چہرہ ننگا ہو جایا کردا ہے آقا جی میں گوارا نہیں کر دی کہ غیر محرم دیا نظرہ میرے چہرے تے پیدا حضرات صحیح بخاری دی حدیث سے پاکے عورت رنگ سیاہے کالے رنگ دی عورت نقش و نگار موٹے موٹے نے لیکن اپنا چہرہ دکھانا گوارا چہرہ دکھانا گوارا تے ہن جد تک مووی اگے آوے نا نے نسول ہوندا رہندا ہے میری بھی مووی بننی چاہیے ادھر بھی ذرا کیمرہ ماری ادھر بھی فلش بندا ہے میری بھی پکچر بندا ہے میں بھی وچ آ جاواں اے نسول ہوندے نے نو بیماری پئی ہے ہائے اللہ لوگ سنو بات غیرت دی کرنا چاہنا بات حیا دی کرنا چاہنا اگے بھی میں گل کیتا ہے اللہ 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 خوشی دا موقع ہوئے تے بڑے بڑے حاجیاں دا حج رڑ جاندے نے بڑے بڑے حاجیاں دے حج رڑ جاندے نے بڑے بڑے ایمان والا دے ایمان رڑ جایا کردے نے ہائے اللہ بیٹی بھی بے پردا بیوی بھی بے پردا بہو بھی بے پردا بہن بھی ننگی منہ اللہ کیمرے دے سامنے آ اودو غیرت کتھے گئی ہے اودو حیا کتھے گیا ہوندا ہے الگ سنیے بات غیرت ہی کرا بات حیا دی کرا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ کیا دی دیئے کیا دی دیئے اللہ میرے سخت ضرور ہوں گے لیکن حقیقت میں بری باتیں کر رہے ہیں میرا اپنا ایک مثال دے میں تھوڑا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہتا سنیے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکلم فرمایا حدیث مسلم دی اندر کتاب اللباس باب اللباس وزینہ ابی ہریرہ حدیث راوی نے توجہ کی دیئے میرے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صحابہ نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات رؤوسهن کاسنمت البخت لا یدخلن الجنہ
वला यजिदना रिहाहा फइन्ना रिहाहा लतूजद मिन मसीरति कदा व कदा। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो ऐसे हालात पैदा हो जाएंगे मुसलमाना दी औरतें होंगियां मुसलमाना दी बहु बेटियां होंगियां मुसलमाना दी इज्जतें होंगियां। और लोगो जरा ध्यान ना सुनना मेरे पाक पैगंबर अली सलाम फरमांदे ने इन औरतों ने कपड़े पाए होंगी हकीकत वे चंगियां होंगियां। गुस्सा ना करे ये सारा कुछ शादियों के मौके पर होता है। की फायदा तेरे 10,000 का सूट लैन ना जे तेरा जिसम ढकया गया था टाकियां जे लमकाइया ने लीरा लमकाइया ने बाजू खुले ने गला खुला है हाफ बाजू पाए ने अल्लाह गला जनाब दपट्टा गले अंदर लटकाया हुए है ते बूथी जनाब रंग रू के लोगों के सामने फिर रही है। अल्लाह को सुनो नबी अली के सलाम दा फरमान है ऐसी औरतें होनगियां कपड़े पाए होंगे हकीकत में चंगियां होनगियां इन्ना गंदा इन्ना भरी इन्ना मुख्तसर ते टाइट लिबास है जिस्म दी आदा नमाया। नबी दा फरमान लोगो सुन लो मैं जन्नत दा ठेकेदार नहीं अल्लाह को माफी मांगना लेकिन अभी दे हदीस चौकीदार आ हजरात ए बेपरदा औरता गंदे कपड़े गंदे बाजू गंदा लिबास फिटिंग वाला लिबास मुख्तसर ते टाइट लिबास पहनने वाली औरता नबी दा फरमान है अधीम है जन्नत दा दाखला बड़ी दूर दी बात है जन्नत दी खुशबू तक भी नसीब नहीं होएगी। दुआ कर अल्लाह साडियां भैणां नूं बेटियां नूं सिहाब याद जैसा पर्दा ते गैरत हया नसीब फरमा दे। हजरात औरत कहती आका जी दुआ करो मेरा पर्दा सलामत रह जाए। आका जी मैं नहीं पसंद करती मेरा जमीर मेनू मुलामत करता है आका जी मेरा ईमान मेनू मुलामत करता है कि कोई बंदा मेरा चेहरा देखे मैं बिल्कुल गवारा नहीं जे कर दी। लोगों सुनो इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम ने दुआएं कर दी थी अल्लाह मेरी सिहाबिया का पर्दा सलामत रखना है। और लोगों तरह तैयार न सुनिए फतल बारी अंदर पड़े आए जनाब अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ने बयान कर दें कि लोगो ये बीबी कई साल जिंदा रही है मिर्गी के दौरे पेंदे रह बाजारा बच्चे डिगदी रही बाजारा बच्चे गिरती रही है ये मिर्गी के दौरे पेंदे रह लेकिन बीबी का चेहरे का पर्दा खत्म नहीं सी होया। प्यार अब्दुल्ला बिन अब्बास ने एक दो मरतबा नहीं बीसियों मरतबा फरमा लो गो जिन्हें जन्दी औरत देखनी इस औरत नो देख लो आज जन्दी बीबी अल्लाह सानू भी उन्हें जैसा या ईमान ते गैरत नसीब फरमाए। बहादुर निकल जाए अर्ज कर रहे हैं मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया के लोगो अगर मोमन को दुख आएगा सबर करेगा तकलीफ आएगी सबर करेगा बीमारी आएगी सबर करेगा अल्लाह जिंदगी दे गुनावां नूं माफ फरमाएगा ये गुनावां दा कफारा बीमारियां बन जाएगियां ये तकलीफ गुनावां दा कफारा बन जाएगी इम्तिहान गुनावां दा कफारा बन जाएगी। हजरात रात ध्यान न सुनना मेरे आका अलैहि सलाम ने फरमाने के लोगो सबर दा बदला अल्लाह जन्नत मेहमान बनाए। माशाल्लाह माशाल्लाह खतीबे पाकिस्तान मोहतरम कारी इनामुल्लाह उस्मानी साहब तशरीफ ले आए ने मरहबा खुश आमदीद वेलकम अल्लाह कारी साहब का आना कबूल फरमाए। लो मेरा वादा हम पूरा हो गया मैं तो अर्ज किया थी कि कारी साहब के आज तक तुम मैं आरे लाई रखना तुम लगे रहे थोड़ी बड़ी मेहरबानी है तो अगर तुम इजाजत दो तो मैं एक अद्धी हदीस सुना हजरात रद्द करना चाहना इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलो इहदा मतलब ये नहीं इहदा मतलब ये नहीं कि उस्मानी साहब आ गए ने ते तुसी उन्हें भी करना शुरू कर दो इंशाल्लाह मेरे बाद उस्मानी साहब दा अल्लाह दी तौफीक नाल अल्लाह दी रहमत नाल अल्लाह दी मदद नाल उन्हां दा खिताब होएगा इंशाल्लाह कहो इंशाल्लाह। पर उदो जो मैं थोड़ी जान छड़ांगा तो जल्दी छड़ देंगा परेशान ना होया जे हजरत मैं थोड़े मिजाज को समझना सुनो इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकल्लम फरमाया कायनात में जिंदगी गुजारने वाले हो अगर मोमन अल्लाह खुशी दी का तवज्जो करना दो चंद मिनट में तवज्जो चाहवांगा अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया के लोगो ये मोमन बंदे नु अल्लाह खुशी दिखाए सोने आए अर्द करना चाहना है ये शादी का मौका खुशी का मौका अल्लाह बेटा अदा कर देवे खुशी का मौका अल्लाह बेटी अदा करे मैं कहूँगा डबल खुशी का मौका है। इतने मैं दुआ करना चाहना अल्लाह जिन्हें मेरे भाई भैन बे औलाद ने नेक औलाद नसीब फरमा दे अल्लाह तेरे नबी का फरमान है तो मुसाफर दी मोड़दा नहीं है अल्लाह तो नबी दी हदीस की लाज रखी मैं बड़ा गुनहगार हाँ मैं बड़ा ही खताकार हाँ बड़ा ही सियाकार हाँ अपने गलतियाँ का कमजोरिया का मिस्टेक का मैंने पूरा पूरा एहसास है लेकिन मेरे शाह मेरे अल्लाह मेरे खालिक व मालिक तेनो खाद कादिर कदीर मुक्तदिर होने का वास्ते मेरे अल्लाह बे औलाद होना तेरी खूबी है बे औलाद होना तेरी शान है बे औलाद होना तेरी सिफत है और तेरे बंदिया का बे औलाद होना है ऐ बे अल्लाह जिन्हें घर अंदर रौनक ने नेक बच्ची अता फरमा दे आखो आमीन अल्लाह अपने रहमत दे नाल नेक औलाद नसीब फरमाए हजरात अर्ज करना चाहना है अल्लाह शादी नसीब फरमाए ते खुशी का मौका है अल्लाह बेटा दे देवे खुशी का मौका है इम्तिहान अंदर कामयाबी मिल जाए खुशी का मौका है अल्लाह को और कारोबार चला दे खुशी का मौका अर्ज करना चाहना है मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना फरमाने के लोगों अगर मोमन बंदे को खुशी मिलेगी ये शुक्र करेगा बोलो की करेगा की करना चाहिदा है अर्द कीता अगर खुशी मिले तो की करना है कंजर ने जाके शुक्र करना है बोले नहीं थे मरासी ले आके बाजे बजा के है लो जी हजरत साहब की तो तकवा चढ़े है इको एक तो मेरा मुंडा है इको एक तो मेरा पुत्र है तो मैं कह रहा कि रोज रोज कंजर खाना करना है पता मैनू भी ये कंजर खाना हराम है पता मैनू भी हजरत जी मैंने सारा पता जी लांटी बंदे का काम है तुसी दुआ करो अल्लाह चंगी करेगा ले वे ले हजरत जी मजबूरियां भी तो वेखी दी ने फिर तेन की मजबूरी बढ़ गई ये कहना मुंडे का मामू रुसदा चाचू नाराज होंदा है और मुंडे के यार बेले सज्जन कट्ठे होकर आज गए ने तो फिर हम की बंदा करे उन्होंने बड़ा माण है फिर तुम्हें पता सज्जन बेली आए ने यह झट को नच टप लैन गए बगैरती का मुजहरा कर लैन गए कंजरखाना कर लैन गए तो की हो जाएगा अल्लाह बड़ा का कूर रही में तुसी दुआ करो अल्लाह मुआफ फरमाएगा अल्लाह की कसमी अल्लाह ऐसे पापी नु मुआफ नहीं जे करता ये बढ़ चढ़ के नबी दी ना फरमानी करन रहे आजी वेखी जाएगी अल्लाह भी कहने मार ला फिर वेखी जाएगी यार मेरा एक सवाल है ईमान ना दसिया जे नबी पाक दे सहाबा दी कोई मजबूरी नहीं सी बोले नहीं जे सहाबा दे कोई अगा पीछा नहीं सी हाय मेरे अल्लाह मैं सिहाबा की उसमत तो सच्चे जावा सारिया मजबूरियां मेरे मुहम्मद करीम की जुत्ती तो धूड़ तो भी कुर्बान कर छड़िया ने जाओ तारीख पढ़ के देखो मेरे नबी दे सिहाबा ने आका दे सारियां ते फरमान ते आर्डर ते सीरत सूरत किरदार गुफ्तार रफ्तार लैलो नहार ते कारोबार बरादरी खानदान बीवी बच्चे हत्ता के अपने जान दे नजराने पेश कर दिते ने और वीरों साथियों भाइयों बुजुर्गों सिहाबा इकराम ने नबी अली की सलातो वसलाम की खातर सब कुछ लुटाया है अल्लाह दा कुरान बचाया है नबी दा फरमान बचाया रब ने दुनिया ते ही जन्नत दे टिकट अता फरमा छड़े ने हजरात रा प्यार ना सुनिए इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया के लोगो अल्लाह खुशी दिखाए ते शुक्र करना है खुशी दिखाए ते की करना है शुक्र करना है तेनों भी बात समझाना जाना अर्द करया करना है कि करिए शुक्र अल्लाह दा हर वेले करिए शुक्र अल्लाह दा हर वेले ते जिन्हें सानू इंसान बना छड़े आए किते मूसा नबी किते ईसा नबी सानू सुखना मुहम्मद अता छड़े आए बड़े शान वाला लोग पीर साडा जेड़ा नबिया दा बना सरदार आया ताहिर क्यों ना पड़े दरूद उसते जेड़ा बुखा नबुवत दा मार आया
दिन हशर नो कौशर दा बने वाली बुआ जन्नत दा आका खुलावना है। राजी राजी की पड़ो दरू दुस्त जिन्ना आका नाल जन्नत नो जावना है। हजरात रात या न सुनिए इमाम अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना फरमाने अदी में के लोगो अगर मोमन बंदा खुशी दे मौके ते शुक्र करेगा इहदे वास्ते फायदा है फायदा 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 किन्ना को फायदा होना है। और लोग रात यार न सुनिए मैं अल्लाह पाक दे कुरान की आयत पढ़ा दरा मेहमान वादे हो जाएगा तवज्जो चाहवांगा मालिक के कायनात दा कुरान ऐलान कर रहा है। फरमाया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। फरमा लोगो अगर अल्लाह का शुक्र अदा करोगे सुनो अगर मालिक का शुक्र अदा करोगे अल्लाह और ज्यादा खुशियां नसीब फरमाएगा। अल्लाह का शुक्र अदा करोगे अल्लाह और ज्यादा कामयाबियां नसीब फरमाएगा। अगर अल्लाह का शुक्र अदा करोगे अल्लाह और ज्यादा इस्तांता फरमाएगा। हजरात रद्द करना चाहना जो बंदा रब का शुक्र करने वाला है अल्लाह और ज्यादा खुशियां ता फरमाएगा। सवाल पैदा होता शुक्र किवें किया जाएगा और लोग मैं बुखारी की हदीस पेश कर देना चाहना अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम रात आखिरी टाइम शुरू हो चुकी है। मेरे आका नमाज तहज्जुद अदा करते पे ने मेरे आका क़यामुल लैल फरमाते पे ने आका अलैहि सलातु व सलाम लोग अल्लाह दे कुरान दी तिलावत करते पे ने लंबा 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 क़याम फरमाया कदमां दा सोजश आ गई पिंडलियां अंदर भरम पै गया। हज़रात रात यार न सुनिए सहाबी दी नज़र पै गई कहिंदा आका सोने कद गफर अल्लाह लकमा कदम मैंने जम्बी कह माता खर आका जी थोड़ा तो जुर्म ही कोई नहीं आका थोड़ा तो गुनाह कसूर गलती कोई लंबा लंबा क्याम क्यों करते पे हो। बात मुक्त सरद करनी चाहना अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया सहाबा मैं क्याम क्यों कर रहा सजदे क्यों कर रहे नमाज़ा क्यों कर पढ़ता पिया मैं कुरान क्यों पढ़ रहा अफला अकून अब्दन शकूरा दे शुक्र करन दा तरीका सुनया तू भी शुक्र करया कर मेरे पाक पैगंबर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा सुन लो मैं नमाज़ा पढ़ पढ़ के सजदे कर कर के कुरान दी तिलावत कर कर के अल्लाह दा शुक्र गुजार बंदा क्यों ना बन जावा। 479 रहन वाले गिरदे निवा तो तशरीफ ले आने वाले मुहब्बत बड़ा पैगाम देना चाहना हजरात दा फिक्र देना चाह अल्लाह तेन खुशी देवे सजदा करके शुक्र करे आ कर अल्लाह खुशी देवे नेकी करके शुक्र करे आ कर कुरान पढ़ के शुक्र करे आ कर अल्लाह की तारीफ करके शुक्र करे कर अल्लाह को अल्लाह अल्लाह हजरात गले में इर्द कर देना चाहना और मैं कहा करना कि कर शुक्र अल्लाह दा हर वेले कर शुक्र अल्लाह दा हर वेले जिन्हें रुड़ दे नो टुरना सिखा छड़े आ। एक बड़ा प्यारा जुमला देंगे तो गल मैं मुकान लगा जे आखिरी गल्ला शुरू हो गई ने ओ कर शुक्र अल्लाह दा हर वेले जिन्नी रुड़ दिन टुरना सिखा छड़े आ गईया उन्नत पहले नबिया दिया तेन मदनी दी लड़ला छड़े आ। अल्लाह को होर की लेना है कमी रह गई है भला एवं इस सस कमतरी का शिकार है मेरे रब ने दिता की है मेरे को है की है लोग मैं गल करना मेरा ईमान है अल्लाह की इज्जत की कसम है जिन मेरे मालिक खालिक ने मुहम्मद रसूलल्लाह जैसा नबी लीडर रहबर रहनुमा ता फरमाया उहदे कोल अल्लाह ने लुकाया ही कुछ नहीं बड़ी बड़ी रब ने नेमत अता कर दी है। अर्ज करना चाहना कर शुक्र अल्लाह दा हर वेले जिन्हें रुड़ते नो टुरना सिखा छड़े आ
गईया उन्नता पहले नबिया दिया तीनों मदनी दी लड़ला छड़िया। शुकर किवें करना है, शुकर कैसे करना है, तू हर दम न पूजा कर एक दी। पूजा किदी करनी है? पूजा किदी करनी है? बरादरी दी पूजा नहीं करनी, खानदानी पूजा, बोल खानदानी पूजा, बीवी दे नखरियां दी पूजा, पुत्रा दिया दावा ते फरमेशा दी पूजा, मुंडे दे मामू दी पूजा, चाचू दी पूजा किदी करनी है? मान की कहना था कुरान, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ा फिराशा वस्समाअ बिनाअ वअनज़ल من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون। हजरात गले में समझा देना चाहना कि तू हर दम पूजा कर एक दी। ओ 479 रहने वाले यार, तू हर वेले पूजा कर एक दी, तू दम दम पूजा कर एक दी, ओ अरदी ननदाई हर एक दी। सोने मदनी पीर दुआ की अल्लाह दीन उमर अता छड़िया। कर शुकर अल्लाह दा हर वेले, जिन्हें रुड़दे न टुरना सिखा छटे आ, गईया उन्नता पहले नबिया दिया तीनों मदनी दी लड़ला छटे आ। तक तनिया तंबू जहाना दा नहीं बदलिया रंग आसमाना दा, तक तनिया तंबू जहाना दा नहीं बदलिया रंग आसमाना दा, किते पानी ते तरतियां तार दिया बिच था ता सब दा उगा छड़िया। अलग दावते फिकर देना जान आ जा सोनिया, इबे बुलबुला बोलियां बोल दियां चे चिड़िया चोगे रोल दिया। يُسَبِّحُ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ अल्लाह दी सारी मखलूक अल्लाह दा शुक्र अदा कर दिए, अल्लाह दी तारीफ कर दी। सोने तू क्यों नहीं अल्लाह दी तारीफ करदा? इबे बुलबुला बोलियां बोल दिया जे चिड़ियां चोगे रोल दिया, किते कोई लगूगी कूकू करे किते मोरा ती रंग पा छटिया। अल्लाह सानू खुशी गमी शरीयत मुताबिक अल्लाह गुजारन की तौफीक अता फरमाए। और भाईओ अल्लाह दी लाठी बड़ी भी आवाज़ दे, जिहड़ा अल्लाह खुशियां दे सकता है ना, वो अल्लाह खुशियां नूं गमियां अंदर भी बदल सकता है। क्यों जी? अल्लाह अगर खुशी दे सकता है, अल्लाह खुशी नूं गमी अंदर भी बदल सकता है। मैं उस्मानी साहब काफ़ी देर की गल, उस्मानी साहब ने वैसे देखिया वो इलाका गेलन अठाड़ है ना, गेलन अठाड़ जिला कसूर एक बहुत बड़ा गाँव है गेलन अठाड़। वो असी भी उस बरात में गया सर, असी उस बरात में शामिल सा, उन्होंने बग्गी सजाई, बग्गी तांगे तूंगे जड़े होंगे सन दे, वो तांगे दे दुल्हा साहब ने बिठाया, नाल कोर मुस्टंडे चार को बैठे सन दे, वो दुल्हा जनाब वो तांगा चल रहा सी, इधर भी वो छप्पड़ जाता इधर भी छप्पड़, दरम्यान बेच ना वो सड़क से जे पिंड थोड़ी जी अटैच कर दी, दरम्यान पिंड दो हिस्सों के अंदर। हाँ जी, हूँ तो उस छप्पड़ थोड़ा जहा कम रह गया, वो जो बग्गी जी छप्पड़ के दरम्यान गई ना, किसी ने शरारत की तो गोला छड़ दिता, वो जरा छुरलियाँ पटाखे नहीं चलाते, वो किसी ने गोला जो छड़ दिता, वो घोड़ा डर गया, घोड़ा जू डरिया जू डरिया, वो जनाब ना वो छप्पड़ लैके बढ़ गया, एक पासे घोड़ा तरिया फिरे तो एक पासे दुल्हा तरिया फिरे। हाँ जी, वो लोगों ने फड़फड़ा के ना उन्होंने दुल्हन ने बचाया तो जान बचाई। मैं कल हूँ नसलों भी रोक जाएगा भी इवें का पंगा ना लिया जी। बहरहाल मैं गुजारिश करांगा वीरो, दोबारा जिंदगी नहीं जे मिलनी, कोशिश करो
कि कोई भी ऐसा मौका ना जाए कि जिस मौके ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इताअत अल्लाह पाक दी इताअत ना हो जाए। हर मौके ते शरीयत इस्लामी दा फायदा उठाओ। दुआ करना चाहना अल्लाह अपने रहमत दे नाल सानू मजीद खुशियां नसीब फरमाए, अल्लाह मजीद इस्तान नसीब फरमाए। इस मेरे भाई दी शादी के मौके ते इस प्रोग्राम ने निकाद होया है, मैं दुआ करना अल्लाह मेरे भाई दी अगली जिंदगी ने खुशियां नाल भर दे, अखवा में अल्लाह मजीद इस्तान नसीब फरमाए। अकूल को लिहाजा अस्तगफिर अल्लाह ली व लकुम व लिसाइर المسلمين والمسلمات आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये से